हेलो दोस्तों, नमस्कार। कुशवाहा ऑटो वर्क्स आपकी तरफ से आप लोग कैसे, उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। मैं आपको अपाचे का क्लिच पल्ला बांध के दिखाते हैं दोस्तों। क्लिच प्लेट कैसे फंसती है, कैसे ये सब सामान रखा हुआ है। और आप देख सकते हैं ये प्राइमरी गियर है। प्राइमरी जो गियर गड्ढा साइड है, उधर इधर साइड से अंदर साइड बैठेगी इसमें। इस तरीके से आपको पहले लगा लेना है। फिर आपको कटर चाबी उठानी है। ये कटर चाबी होती है, इस कटर चाबी को लगाना है। कटर चाबी आपको लगा लेना है। कटर चाबी लगा के आपको इसमें छोटी जो ऑयल पंप चलाती है उसमें एक गरारी लगी होती है। किधर साइड से डाल दो कोई दिक्कत नहीं होगी, है चाहे इधर से डालो उधर से कोई दिक्कत नहीं। इसमें अब एक बार्सल लगता है। ये देखिए दोस्तों, जो इधर कट साइड ये दिख रहा है, ये वाला कट जो इस साइड जो अंदर रहेगा उसमें खाँच में बैठेगा। खाँच में बैठा कर और इसमें एक बोल्ट कसता है। बोल्ट जो इसका है वो उल्टी चूड़ी का होता है। उल्टी चूड़ी में कसा जाता है। आप उल्टी चूड़ी इसमें कसें, सीधी नहीं कसेगा, सीधी खुलेगा, उल्टी कसेगा। ये उल्टी साइड को होता है। ये देख सकते हैं बोल्ट है जो ये ये देखिए उल्टा कसेगा, सीधा नहीं कसेगा दोस्तों। अब इसमें आपको ऑयल पंप लगानी है। ऑयल पंप ये बोल्ट है जो बोल्ट आपको पाना से कस लेना है। 22 नंबर गोटी लगे उससे अच्छा कस लेना है। ये ऑयल पंप होती है। ऑयल पंप लगा के ये पिन होती है, ये पिन बीच में लगा के और धीरे से उसमें ऑयल पंप गरारी को बैठाल देना है। इस गरारी को बैठाल देंगे और इसके ऊपर लाक लगी है। ये लाक मैं पिलास से दबा देता हूँ जिससे कि ऑयल पंप गरारी भी बैठ जाएगी और ऑयल पंप भी ज़रूर काम करने लगेगी अच्छे से। ये कतई मैं आपको सैंपल से बताता हूँ, दिखाता हूँ। ये देखिए पहले हाउजिंग है, पीछे कुछ नहीं लगता है। इसमें सिर्फ लाकें लगी होती हैं। जो लाक आप हाउजिंग को बैठा लेंगे अपने आप बैठ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, हाउजिंग बैठ चुकी है। इस तरीके से अगर कोई दिक्कत है आपको तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। ये देखिए अगर आपकी अपाचे गाड़ी है तो आप लोग इसी तरीके से को सेट करवा सकते हैं। अगर गाड़ी कंपन कर रही है या आवाज़ कर रही है उठाने में, एकदम जो अपाचे आप उठाते हैं घिर से आवाज़ आती है, तो आपको क्लिच पल्ला खोल के सफाई करके आपको बंधवा लेनी है। आपकी गाड़ी सही हो जाएगी। ये देखिए क्लिच प्लेट पहले बैठा लेंगे, फिर इसमें एक बोल्ट लगता है। बोल्ट लगा के और कंप्लीट हो जाएगा। बोल्ट भी इसमें सीधी चूड़ी का जे कसता है दोस्तों। तो अगर इस तरीके से आपकी भी गाड़ी प्रॉब्लम कर रही है तो आप भी सही करा सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये मिस्त्रियों के लिए जो जिसे नहीं जानते उसके लिए भी है और मेरे ग्राहक भाइयों के लिए है। जैसे इसलिए मेरा उद्देश्य है इस क्लिच पल्ला को वीडियो बनाने का, मतलब जो आवाज़ आती थी जैसे गाड़ी में उठाता था और एकदम आवाज़ आती थी जो घिर से, उसी से कारण से मैंने वीडियो बना दी है। क्योंकि जो गरारी जे होती है प्राइमरी गियर जो, ये उल्टी मतलब सही नहीं चल रही थी, तो मतलब ये सेट नहीं थी, उसको मैंने खोल के सेट कर दी गरारी। और ये देखिए बोल्ट भी कस दिया। बोल्ट इसका सीधी चूड़ी का कसता है और ये स्प्रिंग होते हैं। स्प्रिंग को बैठाल के आप लोगों को इसमें बोल्ट होते हैं, बोल्ट को भी आपको लगा लेना है। प्लेट बोल्ट होते हैं, प्लेट बोल्ट भी लगा सकते हैं। ये देखिए मैं दिखाता हूँ, ये प्लेट है जो दोस्तों, ये प्लेट है 4 बोल्ट में, इसे आपको सही से कस लेना है। ये देखिए और एक बहुत बड़ी बात है दोस्तों इसमें, क्योंकि अगर आपको सफाई से आप क्लिच प्लेट बैठालवाए, मतलब आपको पल्ला को धुलवा के आपको सफाई करके क्लिच पल्ला को बंधवा रहे हैं, तो आप जैसा मोबिल डालेंगे वैसा ही मोबिल निकलेगा। आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। मोबिल आपका जल्दी बेकार नहीं होता है, कचरा नहीं होगा। और जैसे गंदा क्लिच पल्ला है तो गंदा आप बांध देंगे तो फिर मोबिल आप डालेंगे तो मोबिल काला ही निकलेगा। अगर आपको सफाई करके बनवानी है तो आपको क्लिच पल्ला मोबिल जो आप डालेंगे, मोबिल वैसा ही साफ निकलेगा जब आप सर्विस कराएंगे। तो इसी तरीके से मैंने देखिए बोल्ट कस दिए हैं दोस्तों। अब इसमें कुछ नहीं करना है, अब सिर्फ क्लिच पैकिंग लगानी है और कुछ नहीं। ये देखिए दोस्तों, एक छल्ला होता है, अगर छल्ला नहीं होगा ये ठेसी में अगर छल्ला नहीं डालेंगे तो गाड़ी कंपन करेगी और क्लिच बढ़िया नहीं मानेगी, क्लिच प्लेट गड़बड़ कर सकती है। तो ये ज़रूरी है क्लिच पल्ला में मतलब ठेसी में छल्ला ज़रूर होना चाहिए। ये देखिए पेट्रोल से एकदम साफ क्लीन करके बांध देंगे। और ये क्लिच पैकिंग है, क्लिच पैकिंग सही से बैठा लेनी है। और ये देखिए क्लिच पल्ला में ठेसी लगा दी है। इसी तरीके से आप पल्ला को बैठाल देंगे दोस्तों। इसमें किक नहीं होती है, BS6 गाड़ी है, BS6 गाड़ी में किक नहीं होती है। अब यही कंपनी वालों में बहुत प्रॉब्लम कर दी है। जैसे कोई की बैटरी डाउन हो जाए या चूहा तार काट दे तो मतलब क्या दिक्कत, बैटरी डाउन हो जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी। ये कंपनी को किक लगानी जरूर जरूर चाहिए था, मतलब
अब देख सकते हैं बोल्ट सेपरेट टाइट कर देंगे। ये आप जो देख सकते हैं इसमें ऑयल फिल्टर लगेगा। ऑयल फिल्टर लगा के अगर आपकी गाड़ी क्लच प्लेट ख़राब कर रही है तो इसी तरीके से साफ़ करवा के आपको क्लच प्लेट डलवानी है, जिससे कि गाड़ी की लाइफ और बन जाएगी। जाली एक लगी होती है उधर साइड, जिससे मोबिल निकालते हैं। ऑयल जाली ज़रूर नहीं, इसी गाड़ी में हर गाड़ी में ऑयल जाली होती है, उसको ज़रूर साफ़ करा लें, जिससे ऑयल अच्छा छन के ऊपर जाएगा। जल्दी रिंग ख़राब नहीं होती है, धुआं नहीं देगी, जिससे कि आपकी गाड़ी बहुत सालों साल चलेगी। तो देख सकते हैं ये ऑयल फ़िल्टर है, ऑयल फ़िल्टर को बांध दे रहे हैं दोस्तों। ये जो ये तीर का निशान है, ये तीर का निशान नीचे साइड रहेगा, नीचे साइड रहेगा। और इधर घुमाओ घुमाओ, ये देखिए दोस्तों इधर घुमा दिया, इस साइड रहेगा। इस तरीके के आपको भी बैठा ऑयल फ़िल्टर हर सर्विस पे चेंज कराएं, जैसे कि ऑयल जे फ़िल्टर ही जैसे कचरा इसी फ़िल्टर में छन के आता है, मतलब यहीं पे जमा हो जाता है। ऑयल फ़िल्टर आपको हर सर्विस पे डला लेना है, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों। अब इसमें पूरा मेरा कंप्लीट हो गया है क्लिच पल्ला मेरे दोस्त। तो इसी तरीके से दोस्तों कुशवा ऑटो का काम करते हैं सफाई से। अगर आपको भी कराना है तो किसी नज़दीकी वर्कशॉप के पास जाइए, कोई अच्छा सा काम करें आपकी गाड़ी में। ज़रूरी नहीं मेरे यहाँ ही आइए, आप कहीं भी करा सकते हैं। मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद था, मैं आपको दिखा दिया किस तरीके से कुशवा ऑटो काम करता है दोस्तों। इसी तरीके से मैं क्लिच पल्ला ले कोई भी क्लिच प्लेट डालते हैं तो पहले सफाई करते हैं। पेट्रोल ज़रूर लगता है, आधा लीटर लग जाता है करीब, लेकिन काम तो अच्छा हो जाता है। दिखाओ कहाँ दिखाए पेट्रोल लो। क्या, पेट्रोल तो दोबारा भी पड़ जाएगी, लेकिन दोस्तों पल्ला रोज़ रोज़ नहीं खुलते हैं, क्लिच प्लेट रोज़ नहीं पड़ती हैं। तो इसी तरीके से साफ करते हैं। जो बोल्ट है, जो बोल्ट ऑयल पंप बोला होता है, जो ऑयल पंप ऊपर जाता है, ये ऑयल ऊपर जाता है हेड में ऑयल। देख सकते हैं वो दोस्तों कंप्लीट हो गया दोस्तों। नमस्कार कुशवाहा।